खबर भारत, शपथ सत्य की। यूपी मेरठ के कंकरखेड़ा क्षेत्र में फाजलपुर रेलवे ट्रैक पर एक परचून व्यापारी का शव मिलने से सनसनी फैल गई। व्यापारी के परिजनों का आरोप है कि कॉलोनी के ही दो युवकों ने उनके बेटे की लूटपाट के बाद हत्या की है और उसके बाद शव को रेलवे ट्रैक पर फेंक दिया गया ताकि इस मामले को आत्महत्या या एक्सीडेंट का रूप दिया जा सके। गुस्साए परिजनों ने एसएसपी ऑफिस का घेराव किया और अधिकारियों से कार्रवाई की मांग की। इस पूरे मामले की तफ्तीश में पुलिस जुट गई है। कल मेरे भाई की हत्या कर दी गई और रेलवे ट्रैक पर फेंक दिया गया और परसों 29 तारीख को रात को झगड़ा हुआ। 5 जने थे ये, 3 को मैं जानता हूँ, जिनका नाम एक गोलू, कमल, लक्की। इनका मैन लीडर है अनिल मौर्य। और कल दोपहर से मेरा भैया गायब था। फिर शाम के टाइम हमें 4 साढ़े 4 बजे रेल ट्रैक पर मरा हुआ मिला। इसकी सूचना हमें पुलिस वालों ने दी। हमने फ़ोन करा तो फ़ोन पुलिस वालों ने उठाया था वो फ़ोन। और सुबह जब मैं दुकान पर कुछ देखने आया तो सुबह अनिल ने और कमल ने धमकी दी कि हमने मारा, तुम्हें जो करना हो कर लो, अगर तुम जो करोगे तो तुम्हें भी मार दिया जाएगा। आज कप्तान देखिए 30 तारीख को एक बच्चे का शव जो है वो रेलवे लाइन पे मिला हुआ था। प्रथम दृष्टया एक्सीडेंट का मामला पाया गया था जो है, लेकिन आज इनके परिजन आए हुए थे। इन लोगों का कहना है कि 29 तारीख को गांव के ही कुछ लड़के थे जिनसे विवाद हुआ था और उन्हीं के द्वारा इनकी हत्या की गई है। इस संबंध में सीओ दौराला और थाना प्रभारी कंकरखेड़ा को निर्देश दिए गए हैं कि इसकी गहराई से छानबीन करके सत्यता के आधार पर विधिक कार्रवाई सुनिश्चित करें। ब्यूरो रिपोर्ट, खबर भारत।